अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हम डिस्कस कर रहे हैं इंटरनेशनल रिलेशंस सीएसएस सिलेबस पेपर 2 को, और आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे फॉरेन पॉलिसी ऑफ द सिलेक्टेड कंट्रीज लाइक यूएसए, रशिया, चाइना, यूके, इंडिया, पाकिस्तान एंड यूरोपियन यूनियन। सो फॉरेन पॉलिसी इज अ स्ट्रेटजी दैट अ कंट्री यूजेस टू मैनेज इट्स रिलेशंस विद अदर कंट्रीज। इट इज इन्फ्लुएंस्ड बाय द नेशंस हिस्ट्री, जियोग्राफी, इकोनॉमी एंड पॉलिटिकल क्लाइमेट। So understanding this, the foreign policy of key global players like USA, Russia, China, UK, India, Pakistan and European Union is essential for students preparing for competitive exams in Pakistan, because it is helping analyzing international relations in Pakistan positions within them. خارجہ پالیسی وہ حکمت عملی ہوتی ہے جو ایک ملک اپنے تعلقات کو دوسرے ممالک کے ساتھ منظم کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے۔ یہ کسی قوم کی تاریخ، اس کی جغرافیہ، معیشت اور سیاسی ماحول سے متاثر ہوتی ہے، اور عالمی طاقتیں ہیں جیسے کہ امریکہ ہے، روس ہے، چائنا، برطانیہ، بھارت، پاکستان اور یورپی یونین کی خارجہ پالیسی کو سمجھنا بہت اہم ہے، کیونکہ یہ بین الاقوامی تعلقات اور پاکستان کی پوزیشن کا تجزیہ کرنے میں مدد دیتی ہے۔ یونائٹیڈ اسٹیٹ آف امریکہ، اس کے کور پرنسپلس کیا ہیں فورن پالیسی کے؟ تو امریکہ کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ جمہوریت، انسانی حقوق اور آزاد مارکیٹس کے اصولوں کے اوپر مبنی ہے۔ It aims to promote American interest abroad, ensure national security and maintain its position as a global superpower. اور اس کا جو خارجہ پالیسی کیا یعنی کہ مقصد ہے وہ ہے کہ وہ اپنے امریکہ جو ہے اپنی قومی سلامتی کو یقینی بناتا ہے، عالمی سپر پاور کے طور پر اپنی پوزیشن کو برقرار رکھنا، اس کا مقصد امریکی مفادات کو فروغ دینا ہے۔ So key focus areas, military presence, alliances and trade agreements. یہ امریکہ کی جو فورن پالیسی ہے اس کے کی ایریاز ہیں، یعنی جس کے اوپر وہ فوکس کرتا ہوا ہے فوجی موجودگی سب سے پہلے، یو ایس اے مینٹین ملٹری بیسز ورلڈ وائڈ اینڈ اوپن انگیجز ان انٹروینشنز ٹو پروموٹ سٹیبلٹی پارٹیکولرلی ان دی میڈل ایسٹ۔ تو امریکہ جو ہے وہ دنیا بھر میں فوجی اڈے رکھتا ہے، خاص طور پر وشت کے وسطی میں استحکام کو فروغ دینے کے لیے اکثر جو ہے امریکہ مداخلت کرتا ہے۔ اسی طرح امریکہ نے یعنی کہ فلسطین کی جو فلسطین اسرائیل کے درمیان جنگ جاری ہے، اسرائیل کو جو ہے وہ پروموٹ کر رہا ہے، تو ان دونوں ممالک کے درمیان یعنی کہ ایک امریکہ مداخلت کر رہا ہے۔ اسی طرح یوکرین اور رشیا کے درمیان جو ہے وہ جنگ جاری ہے، اور اس میں بھی امریکہ یوکرین کا ساتھ دے کر جو ہے وہ ان کی دوسری یعنی کہ ان کی جنگ کے اندر جو ہے وہ مداخلت کر رہا ہے۔ اس طرح جو ہے باقی فوجی موجودگی یعنی کہ امریکہ چاہتا ہے ہر آپ سے اپنے ملک کے یعنی کہ مفاد کے اندر اپنے فورن پالیسی کو اپنے استحکام کو فروغ دینے کے لیے، اپنے انفلوئنس کو بڑھانے کے لیے جو ہے فوجی موجودگی دوسرے ممالک کے اندر چاہتا ہے۔ جس طرح سے افغانستان کے اندر فوج امریکہ کی 9/11 کے بعد رہی، اور اس طرح سے جو ہے اور ان کے کافی افغانستان کے علاقے جو ہے افغانستان کا ملک امریکہ کے زیر اثر رہا۔ So alliances, it is a founding member of the NATO and fosters strong relations with countries like Israel, Japan and India. یہ نیٹو کا بانی رکن بھی ہے، اور اسرائیل، جاپان، بھارت جیسے ممالک کے ساتھ مضبوط تعلقات کو بھی فروغ دیتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم تجارتی معاہدے کی بات کرتے ہیں تو امریکہ مختلف تجارتی معاہدوں میں بھی حصہ لیتا ہے، اور جو کئی ممالک ہیں ان کے ساتھ اقتصادی تعلقات کو بھی بڑھاتا ہے۔ ریلیونس ٹو پاکستان، پاکستان کے لیے اگر اس کی اہمیت دیکھیں جو پاکستان سے اس کا تعلق ہے، تو امریکہ پاکستان کا ایک اہم شراکت دار رہا ہے، خاص طور پر فوجی اور اقتصادی شعبوں میں جو ہے امریکہ نے پاکستان کی مدد کی ہے، جب خاص کیونکہ 9/11 کے بعد امریکہ کا پاکستان دہشت گردی کے خلاف ساتھ دیا تھا، تو پھر پاکستان کو فوجی اور اقتصادی امداد بھی امریکہ کی طرف سے ملتی رہی، اور لیکن دہشت گردی ہے جو ابھی پھیلاؤ ہے، چائنا کے ساتھ پاکستان کے تعلقات ہیں، اس طرح کے مسائل کی وجہ سے پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے۔ اور اگر ہم بات کرتے ہیں رشیا کے فورن پالیسی کی، تو رشیا فورن پالیسی کے جو تاریخی مناظر اگر ہم دیکھیں تاریخی تناظر کے اندر، تو روس کی خارجہ پالیسی اس کی بڑی عالمی طاقت کے طور پر تاریخ اور سرد جنگ کے تجربات سے متاثر ہے۔ آفٹر دا کولیپس آف سوویت یونین، رشیا سو ٹو ری اسرٹ اٹس انفلوئنس گلوبلی۔ سوویت یونین کے خاتمے کے بعد روس نے عالمی سطح پر اپنا اثر دوبارہ قائم کرنے کی کوشش کی۔ اب کور آبجیکٹیوز کیا ہیں اس کے؟ ریسٹوریشن آف انفلوئنس، ملٹری پاور اینڈ انرجی ڈپلومیسی۔ روس اپنے سابقہ جو سوویت ریاستیں ہیں ان میں اپنے انفلوئنس دوبارہ قائم کرنے کے لیے اور نیٹو کو جو توسیع ہے اس کا مقابلہ کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اب ملٹری پاور یعنی فوجی طاقت، تو روس اپنی فوجی صلاحیتوں کو مضبوط کرتا ہے، اکثر اپنے طاقت کو ظاہر کرنے کے لیے اس کو استعمال بھی کرتا ہے، جیسے شام میں اور یوکرین کے اندر۔ دین انرجی ڈپلومیسی، اٹ لیورجز
waste energy resources to build alliances and exert influence particularly in Europe. तो रूस अपने जो है वसी तवने के वसाइल को इस्तेमाल करके यूरोप में इन्फ्लुएंस बढ़ाता है और पाकिस्तान से किसे इसके ताल्लुक देखें तो पाकिस्तान ने रूस के साथ बैलेंस तलुकात मतवाजन तलुकात बरकरार रखे हैं. दिफाई इक्तिसादी शोबों में भी असर पर तवने के मनसूबों में तावन की कोशिश हुई है. और चाइना के अगर हम बात करते हैं फॉरन पॉलिसी की तो चाइना ग्रोइंग ग्लोबल इन्फ्लुएंस चाइना फॉरन पॉलिसी कैरेक्टराइज्ड बाय rapid economic growth and expansions of influence particularly through initiatives like belt and road initiative. So china ne apne jo alme influence hai usme izafa kiya. china ki khaja policy aur uski jo tez raftar iqtisadi tarakki hai aur uska influence hai uske phailav se yani ke china ki jo foreign policy hai wo numaya khas taur par belt and road initiative jaise mansoobon ke zariye बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव सूबे के जरिए जो है वो चाइना दूसरे ममालिक के अंदर अपने इन्फ्लुएंस को कायम करना चाहता है. वो अपने रेलवे रोड्स और इस तरह के यानी कि तरक्याती काम दूसरे ममालिक के अंदर कर रहा है. जिस तरह अफगानिस्तान के अंदर भी एक रेलवे लाइन बिछाई जा रही है और चाइना की मदद से. और चाइना ने जो है तालिबान की हुकूमत को भी तस्लीम कर लिया और उनके साथ जो है वो वायदे करके उनके मुल्क के अंदर सरमायाकारी भी की जा रही है. उनके साथ मुआहदे हो चुके हैं और उनके ऊपर काम भी जारी है. तो इस तरह से जो है इस तरह के प्रोग्राम करके इन्फ्लुएंस बढ़ा रहा है चाइना दूसरे मुल्क के अंदर अपना. देन कोर स्ट्रेटजीज के क्या है, इकोनॉमिक इंगेजमेंट, देन मिलिट्री और मॉडर्नाइजेशन, नॉन इंटरफेरेंस पॉलिसी जो इसकी अहम हिकमत अमली है. यानी इक्तसादी रवाबित में अगर हम देखें तो चाइना दुनिया भर में इंफ्रास्ट्रक्चर के मनसूबों में सरमायाकारी करता है ताकि तजारत और रबते को वो प्रमोट कर सके. और इस तरह से मिलिट्री और मॉडर्नाइजेशन है, यानी चीन अपनी फौज को जदीद बना रहा है, खासतौर पर जनूबी चीन के समंदर में अपनी बहरी सलाहियतों को बढ़ा रहा है. देन इन नॉन इंटरफेरेंस पॉलिसी, चाइना एडवोकेट्स फॉर नॉन इंटरफेरेंस इन अदर नेशंस इंटरनल अफेयर्स प्रमोटिंग अ मल्टीपोलर वर्ल्ड. और चाइना जो है वो दूसरे ममालिक के दाखिली मामलों में मुदाखला ना करने की पॉलिसी की हिमायत करता है और इस तरह से मल्टीपोलर वर्ल्ड को प्रमोट करता है. Then relevance to Pakistan. Pakistan is a key partner in China BRI through China-Pakistan economic corridor enhancing bilateral economic and strategic ties. Pakistan के ऐसे तालों अगर हम देखें Pakistan China की foreign policy का तो Pakistan China के BRI में एक अहम शराकतदार है. China Pakistan के साथ राजदारी के जरिए दो तरफ इक्तिसादी जो यानी कि ट्रस्ट है उसके तालुकात हैं इनको बढ़ाया जा रहा है. तो यूनाइटेड किंगडम की अगर हम पॉलिसी की बात करते हैं फॉरन पॉलिसी की तो यूनाइटेड किंगडम हैज अ लॉन्ग हिस्ट्री ऑफ बीइंग अ ग्लोबल पावर विद इट्स फॉरेन पॉलिसी ट्रेडिशनली फोकस्ड ऑन मेंटेनिंग इन्फ्लुएंस ओवर इट्स फॉर्मर कॉलोनीज इन एड्रेसिंग ग्लोबल चैलेंजेस. बरतानिया आलमी ताकत के तौर पर एक तवील तारीख रखता है. इसकी खाजा पॉलिसी जो है वो रवायती तौर पर जो सबक आज आलमी चैलेंजेस के ऊपर इन्फ्लुएंस उसको बरकरार रखने के ऊपर तवज्जो देती है और इसके कोर ऑब्जेक्टिव में है ग्लोबल इन्फ्लुएंस और पोस्ट ब्रेक्जिट स्ट्रेटजी. तो जो आलमी यानी कि इन्फ्लुएंस है बरतानिया सफारतकारी तजारत और फौजी इतिहाद जैसे नेटो के जरिए आलमी सियासत में अपना किरदार बरकरार रखने की कोशिश करता है. देन पोस्ट ब्रेग्जिट स्ट्रेटजी क्या है, ब्रेग्जिट के बाद की हुकूमत अमली, यूरोपीय यूनियन से अलहदगी के बाद बरतानिया नए तजर्बाती तजारती माहदे कायम करने यूरोप से बाहर ममालिक एशिया के खत्ते के साथ तलुकात को मजबूत करने का जो है वो इरादा रखता है. और पाकिस्तान से क्या क्या ताल्लुक है, UK has historical ties with Pakistan and plays a crucial role in developing aid and counter-terrorism efforts while also addressing issues like human rights in the region. So, برطانیہ کے پاکستان کے ساتھ تاریخی تعلقات ہیں. ترقیاتی امداد اور دہشت گردی خلاف کوششوں میں یعنی پاکستان اور برطانیہ نے دوسرے کے ساتھ تعاون کیا ہے. جب انسانی حقوق جیسے مسائل کو بھی دیکھا جاتا ہے. اور اگر ہم بات کرتے ہیں انڈیا کی فورن پالیسی کی ریجنل پاور, انڈیا فورن پالیسی فوکس آن establishing itself as a regional power in south asia while addressing issues like security development and terrorism. to bharat ki jo khaja policy ka maqsad hai wo junubi asia mein khud ko ek alai taqat ke taur par qaim karna hai aur security tarakki aur dehshatgardi jaise masail se bhi nimatna hai. then core strategies ke hain look east policy and strategic partnership yani ke mashriqi dekho policy bharat junub mashriqi asia pe mumalik ke sath iqtisadi taawun aur security ke liye talukat mazboot karne ki koshish karta hai. और स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप इसका क्या है, भारत ने अमेरिका जापान ऑस्ट्रेलिया जैसे ममालिक के साथ जो है वो स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप में तैयार की है खासतौर पर चाइना के इन्फ्लुएंस का मुकाबला करने के लिए. देन रेलिवेंस टू पाकिस्तान, तो पाकिस्तान से जो इसका ताल्लुक है, पाकिस्तान क्योंकि भारत जो है पाकिस्तान का
हमसाय मुल्क है और पाकिस्तान और भारत के दरमियान काफ़ी जो है वो एक बड़ी तारीख रही है तनाजात के हवाले से भी, और इस तरह से पाकिस्तान की जो है खारजा पॉलिसी में काफ़ी और इंडिया की खारजा पॉलिसी में काफ़ी जिनके ये अहमियत रखते हैं दोनों मालिक, क्योंकि भारत की खारजा पॉलिसी पाकिस्तान के ऊपर बड़ा रास्ता असर अंदाज होती है, खासतौर पर कश्मीर के तनाज़े और सरहद पर दहशत गर्दी जैसे मसाइल के ऊपर। तो दोनों जो ममालिक हैं उनके दरमियान कि जो तालुकात हैं वो काफ़ी कम्प्लेक्स हैं, जिनमें मुकाबला भी है और कभी कभी मुज़ाकरात भी हो जाते हैं। और पाकिस्तान की अगर हम फॉरेन पॉलिसी की बात करते हैं तो पाकिस्तान के जो बुनियादी असूल हैं पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के, तो उसका मकसद है कौमी सलामती, इक्तिसादी तरक्की और इलाकाई इस्तेहकाम को यकीनी बनाना, जो अक्सर इसकी जोग्राफी महल वकूल से भी मुतासर होती है, इसकी जियो पोलिटिकल लोकेशन से भी मुतासर होती है। देन की फोकस एरियाज US रिलेशन, चाइना पाकिस्तान रिलेशन एंड रीजनल डायनेमिक्स, ये जो है पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के की फोकस एरियाज हैं। तो अमेरिका के साथ जो मुतालुकात हैं, तारीखी तौर पर पाकिस्तान ने फौजी और इक्तसादी हमायत के लिए अमेरिका के ऊपर इनसार किया है, लेकिन इसने अपनी शराकत दारियों को बेहतर बनाने की कोशिश भी की है। अब चाइना पाकिस्तान के अगर हम रिलेशन की बात करते हैं, जो ताल्लुक चाइना के साथ है पाकिस्तान का, तो चाइना के साथ जो है वो स्ट्रेटजिक शराकत दारी पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का एक अहम स्तून है, एक अहम कॉर्नरस्टोन है और सारी तमाम सिक्योरिटी के ऊपर मरकूज है। देन रीजनल डायनेमिक्स, पाकिस्तान एम्फसाइज गुड रिलेशंस विद नेबरिंग कंट्रीज बट रिमेंस कैजुअल्स बट अबाउट इंडिया रीजनल एस्पिरेशंस, तो पाकिस्तान हमसाय मुल्क के साथ अच्छे तल्लुकात को अहमियत देता है, लेकिन भारत की जो अलग कई ख्वाहिशात के बारे में पाकिस्तान मुताहत भी रहता है। देन रेलिवेंस टू ग्लोबल अफेयर्स, पाकिस्तान प्लेज अ क्रूशियल रोल इन रीजनल स्टेबिलिटी एंड इज इंपॉर्टेंट प्लेयर इन ऑर्गेनाइजेशन लाइक SAARC एंड OIC। पाकिस्तान इलाकाई इस्तेहकाम में एक अहम किरदार अदा करता है, SAARC और OIC जैसी तंजीमों में पाकिस्तान एक अहम प्लेयर है। और यूरोपीय यूनियन इंटीग्रेशन एंड कोऑपरेशन, यूरोपीय यूनियन जो है एक यूनिक सियासी और इक्तिसादी इत्तेहाद है जो अपने रुकन मुल्कों के दरमियान इलाकाई इंजमाम को प्रमोट करता है और आलमी बरादरी के साथ भी रब्ता कायम करता है। और कोर पर जो इसकी पॉलिसीज हैं यानी कॉमन फॉरेन एंड सिक्योरिटी पॉलिसी, तो जो अहम पॉलिसी है इसके अंदर यानी कि पाकिस्तान जो है यूरोपीय यूनियन पाकिस्तान के साथ जाति मुहदों तरक्याती जो यानी कि इसके अंदर इमदाद है, इंसानी हकूक है, दहशतगर्दी के खिलाफ इम्कान हैं, तो इसको इसके अंदर यानी कि इसके जरिए रब्ता कायम करता है। और इसके अलावा जो है जो कोर यानी कि इस कोर पॉलिसीज के अंदर जो कॉमन फॉरेन और पॉलिसी सिक्योरिटी है यानी कि इसमें रुकन ममालिक के दरमियान एक मुतहदा यानी खारजा पॉलिसी बनाने की कोशिश करता है, जो सफारत तरक्की और सिक्योरिटी के ऊपर मरकोज होती है। और ट्रेड रिलेशन हैं, यूरोपीय यूनियन दुनिया की सबसे बड़ी तजारती दुनिया में तंजीमों में से एक है जो मुतहद ममालिक के साथ आज़ाद तजारत माहों को जो है वो प्रमोट करता है, फ़रोग देता है। तो यूरोपीय यूनियन पाकिस्तान के साथ जो तजारती माहे हैं, तरक्यात इमदाद है, इंसानी हकूक है, दहशतगर्दी के खिलाफ जो है वो डायलॉग्स के जरिए जो है वो क्या करता है, रब्ता करता है। सो फॉरेन पॉलिसी ऑफ द मेजर कंट्रीज एंड रीजनल ऑर्गेनाइजेशन सिग्निफिकेंटली शेप द डायनेमिक्स ऑफ द इंटरनेशनल रिलेशंस, ईच कंट्री फ्रॉम द USA टू चाइना हैज यूनिक प्रायोरिटीज एंड स्ट्रेटजीज दैट रिफ्लेक्ट दिस हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट, इकोनॉमिक नीड्स एंड सिक्योरिटी कंसर्न। सो फॉर पाकिस्तान अंडरस्टैंडिंग दिस फॉरेन पॉलिसी इज वाइटल फॉर नेविगेटिंग इट्स डिप्लोमेटिक लैंडस्केप स्पेशली इन अ रीजन मार्क्ड बाय कॉम्प्लेक्स राइवलरीज एंड अलायंसेस। अहम ममालिक और इलाकाई तंजीमों की जो खारजा पॉलिसियाँ हैं वो बैन अवी तलबात के डायनमिक्स को नुमाया तौर पर शेप देती हैं। हर मुल्क की खारजा पॉलिसी उसकी तारीखी तनाजर इकतदी ज़रूरियात और सिक्योरिटी खदशात को ज़ाहिर कर रही होती है। तो यानी कि इन तमाम फॉरन पॉलिसीज को अंडरस्टैंड करना यानी को बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि पाकिस्तान क्योंकि जो खारजा पॉलिसी है वो ममालिक जो है अपनी खारजा पॉलिसी के वक्त के साथ साथ अपने मुल्क मफादात के साथ जो है वो मुल्क मफादात के लिए तब्दील करते रहते हैं, उनके अंदर चेंजेस भी आती हैं। और क्योंकि फॉरेन पॉलिसी का जो है अंदर जो मेन मकसद होता है वो अपने मुल्क की सलामती को बरकरार रखना होता है, उसे तो अपने मुल्क को यानी कि तरक्की देना होता है, अपने जो कंट्री है उसके इन्फ्लुएंस जो है वो बढ़ाने के लिए दुनिया में काम किया जाता है। तो इसी वजह से जो है वो खारजा पॉलिसी के अंदर वाद के साथ साथ चेंजेस आती हैं और वो चेंजेस जो हैं वो उसी मुल्क के मफाद के लिए होती हैं। सो इन टॉपिक्स के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। इफ यू लाइक अवर वीडियो देन लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अवर चैनल।